एक दिन एक छोटा लड़का जंगल के पास खेलते खेलते फिसल गया और नदी में गिर पड़ा। वो जोर जोर से चिल्लाने लगा, बचाओ! ब उसकी आवाज सुनकर जंगल के सारे जानवर दौड़े चले आए। हाथी ने अपनी लंबी सूंड पानी की ओर बढ़ाई, बंदर पेड़ से लटककर रस्सी जैसा सहारा देने लगा, हिरन किनारे खड़े होकर हिम्मत बयाने लगे और पक्षी ऊपर उठते हुए मदद का रास्ता दिखाने लगे। सभी जानवरों ने मिलकर पूरी ताकत लगाई और आखिरकार लड़के को नदी से सुरक्षित बाहर निकाल लिया। लड़का